लुलुसर झील, जब आप नारायण से बाबूसर टॉप की तरफ आते हैं तो बेसर के मकाम से थोड़ा सा आगे जाएं तो आपको लुलुसर झील नज़र आती है। सतह समुंदर से इसकी बुलंदी जो है 11,090 मीटर है। ग्रीन कलर का वाटर, हाँ ग्रीन कलर का वाटर है। साइडों से आप व्यूज दे सकते हैं, बहुत खूबसूरत व्यू है।